ओह वाह, कितने सारे खिलौने हैं ये तो। इसमें तो लगता है जानवर भी है। ये डायनासोर लग रहे हैं, छोटे डायनासोर, ट्रक, मिक्सर। ये तो हमको जानवर, ओह माय गॉड, ये तो हमको लग रहा है कि ये सांप था, जिराफ, ये ट्रक लोडर। इतने सारे जानवर है, बाप रे। ये क्या है? ओ ये तो छिपकली है। ये हमारा छोटा सा टॉय जो साइकिल चला रहा है। ये क्या है? ये है एरोप्लेन, चार पंखी वाले एरोप्लेन, हेलीकॉप्टर। बाप रे। ये क्या है? ये डायनासोर। ओ इसको धोएंगे तो ये क्या बनेगा, देखते हैं। ओ माय गॉड, इतने बड़ा बड़ा डायनासोरस। ये ग्रीन कलर और रेड कलर का डायनासोरस बन गया ये तो। वाह। अब दूसरे जानवर की बारी। ओ ये भी तो डायनासोर है। ये भी एक डायनासोर बन गया है, रेड कलर का डायनासोर। अब एक और डायनासोर कर रहे हैं, धो रहे हैं, पता चलेगा। ओ ये भी एक रेड कलर का डायनासोर है। वाह। देखो फिर से एक और को किए हैं, ये भी डायनासोर है। रेड कलर के तीन डायनासोर हो गए अब हमारे पास। ये क्या है? देखो बहुत बड़ा जानवर लगता है। ओह ये तो गैंडा है, राइनोसोरस। देखो कितना दौड़ रहा है, ये देखो। ये इसको धो लेंगे हम अच्छे से। ये तो है गैंडा। ये क्या है देखते हैं, हमको लग रहा है ये है भेड़िया। भेड़िया माने वुल्फ। ये तो शायद डॉग है। अब हम धोएंगे इस ट्रक को, मिक्सर ट्रक। देखते हैं ये क्या बन के निकलता है, मिक्सर ट्रक। ये तो मिक्सर ट्रक है, पीला कलर का मिक्सर ट्रक। ये एक और मिक्सर ट्रक है, इसको भी धोएंगे हम। ये दो मिक्सर ट्रक हो गए, इसको जमा देंगे। ये तो हमें लग रहा है जैसे काला हाथी है। ये देखो कितना बड़ा हाथी है छोटा पर वीडियो में बड़ा दिख रहा है ये हाथी। अब क्या है ये तो हमें लग रहा है बड़ी गर्दन वाला जिराफ है। ये देखो, हाँ ये तो जिराफ है, दो लौट रहा है। ये देखो जिराफ है ये। अब क्या देखते हैं, क्या देखते हैं? शेर। ये क्या है? ये क्या है? ओ ये तो बब्बर शेर है। देखो कितनी तेज दौड़ के आता है। ये तो बब्बर शेर है। ओ ये तो स्नेक है। देखते हैं ये स्नेक। ओ नीला कलर का स्नेक। वाह बाप रे, कितना खतरनाक दिख रहा है ये स्नेक। ये तो स्नेक है। ये भी एक और जानवर है। ये तो हिरण लग रहा है। ये ट्रक है। ऐसे बहुत सारे हमारे पास चीज़ें हैं। ये ट्रक। लॉक कर सब। ये लॉक कर दे देखो, सब। ये तो ट्रक है। ये तो है मैजिक बॉल। ओ माय गॉड, वाओ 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 वाओ, कितनी अच्छी मैजिक बॉल है। ये क्या है? ये क्या है? क्या है ये? पता चलेगा। ये तो ऊँट है, लगता है ये ऊँट है। वाओ, ये तो ऊँट है। ये लगता है खतरनाक डायनासोर है। ओह हाँ, ये तो डायनासोर है, खतरनाक है ये तो दिखने में भी। वाह, अब लगता है ये छोटे छोटे डायनासोर है। ये भी डायनासोर है। कितने सारे डायनासोर है, बाप रे, छोटे छोटे बड़े बड़े डायनासोर ही डायनासोर। ये ओ माय गॉड, ये बड़ी बड़ी क्या है? ये तो मुझे लग रहा है ये टाइगर।
हाँ, ये तो टाइगर है। क्या जोर से दहाड़ा टाइगर ने। ओह, बहुत सारे खिलौने हैं, बहुत सारे जानवर हैं। कितने सारे जानवर हैं देखो। नीचे दिए हुए लाल बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चैनल अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब